Hello friends, welcome to my YouTube channel, Lit Club. This channel would be dedicated to the literature in any language, especially the English language. So that our students and those interested in English language and literature get benefited. I'd be providing translations of English poems in Urdu, but explain them both in Urdu and English. I hope you would like the channel and subscribe and make it known to your friends, so that they too get benefited. Today I am presenting one of the famed poems in English literature, which is written by Rudyard Kipling. And the title of the poem is If. Let us read. If you can keep your head when all about you are losing theirs and blaming it on you. If you can trust yourself when all men doubt you, but make allowance for their doubting too. If you can wait and not be tired by waiting, or being lied about, don't deal in lies, or being hated, don't give way to hating, and yet don't look too good, nor talk too wise. If you can dream and not make dreams your master, if you can think and not make thoughts your aim, if you can meet with the triumph and disaster and treat those two impostors just the same, if you can bear to hear the truth you have spoken, twisted by knaves to make a trap for fools, or watch the things you gave your life to broken, and stoop and build them with worn out tools. If you can make one heap of all your winnings and risk it on one turn of pitch and toss, and lose and start again at your beginnings and never breathe a word about your loss. If you can force your heart and nerve and sneer to serve your turn long after they are gone, and so hold on when there's nothing in you except the will which says to them, hold on. If you can talk with crowds and keep your virtue, or walk with kings, not lose the common touch, if neither foes nor loving friends can hurt you, if all men count with you, but none too much, if you can fill the unforgiving minute with 60 seconds worth of distance run, yours is the earth and everything that is in it, and which is more, you'll be a man, my son.
I'll now present its Urdu rendering. Agar. Agar tum apna hosh kaim rakh sako, jab aur log apna kho baithe, aur tumhe murid ilzam thehrae. Jab tum khud par bharosa rakh sako, jab sabhi log tum par शक करते हो लेकिन उनके शकूक पर भी ध्यान दो। अगर तुम सब्र कर सकते हो और सब्र करते करते थक नहीं जाओगे, तुम्हारे मुतल्लिक झूठ बोला जा रहा हो मगर तुम झूठ को व्यापार न बनाओ, तुमसे नफरत की जाए मगर तुम नफरत को जगह नहीं दोगे, फिर भी बहुत हलीम नहीं दिखना, नहीं हद से ज्यादा अकलमंद। अगर तुम ख्वाब देख सकते हो मगर ख्वाबों को अपना मालिक नहीं बनाओगे, अगर तुम सोच सकते हो मगर सोच को अपनी मंजिल नहीं बना लोगे, अगर तुम इन बिसात और अलम से मुलाकी हो सकते हो, इन दोनों बहरूपियों को एक जैसा मानोगे, अगर तुम अपने ही सच को तोड़ मरोड़ कर सुनना बर्दाश्त कर सकते हो जिसका मकार लोगों ने बेवकूफों को फंसाने के लिए जाल बनाया हो, तुम अपनी मेहनत से बनाई हुई चीजें टूटते हुए देखो और फिर उनको मेहनत और लगन से दोबारा तामीर कर लो, अगर तुम अपनी कामयाबियों को इकट्ठा जमा कर सकते हो और उन्हें सिक्कों के खेल के एक ही दाव में ज़ियां का खतरा मोल लो और खोकर फिर दोबारा उनको नए सिरे से हासिल कर सको और कभी भी नुकसान के बारे में उफ तक न कर लोगे, अगर तुम अपने दिल आसाब और नसों को इतना मुस्तहकम कर लोगे कि वो तुम्हारे साथ रहें उनके जायल होने के बाद भी, उनको थाम लोगे जब तुम्हारे पास कुछ न रहे सिवाय हिम्मत के जो उनसे कहे कि साबित कदम रखो, अगर तुम वीर से मेल जोल रख सकते हो मगर अपनी अच्छाई बरकरार रखकर, या बादशाहों के साथ चलोगे मगर आम लोगों से कटकर नहीं, अगर दुश्मन और करीबी दोस्त में तकलीफ न पहुंच जाए, अगर सब लोग तुम्हारे पास हों मगर तुम पर हावी न हो, अगर तुम खाली वक्त को तलफ करने के बजाय उसको अपने काम से बरतो, तो ये दुनिया तुम्हारी है और वो सब कुछ जो इसमें है तुम्हारा है, और इससे बढ़कर तुम इंसान होंगे मेरे बेटे। रडियार्ड किपलिंग, जिसका पूरा नाम था जोसेफ रडियार्ड किपलिंग, सॉरी, वो 1865 में यहां हिंदुस्तान के शहर जो उस वक्त बम्बई कहलाता था, मुंबई उसको कहा जाता है, मैं पैदा हुआ और 1936 में उसने लंदन में वफात पाई। किपलिंग ने कई नॉवल, अफसाने और नज्में लिखी मगर उसकी शोहरा आफाक किताब द जंगल बुक ने उसे बेहद मकबूल कर दिया, क्योंकि यह नॉवल फिल्माई भी गई थी, हॉलीवुड ने इसको फिल्माया, द जंगल बुक ही उसका नाम है, और बच्चों के लिए उसको कई जबानों में फिल्माया गया है, कार्टून की सूरत में भी और फिल्मी सूरत में भी। आजकल छोटे बच्चे भी मोगली, बगीरा और शेर खान से वाकिफ हैं। ये लाफानी किरदार है जो जबान जद आम है बच्चों में। इस नज़्म इफ मैं
किपलिंग अपने बेटे, वो चाहे अपना बेटा हो हकीकी बेटा या इमेजिनेटिव यानी तखय्युल, लेकिन मुखातिब होकर उससे जिंदगी का असल मकसद समझाने की कोशिश कर रहा है। ये पूरी नज़्म जो है ये जुमला शर्तिया है यानी कंडीशनल सेंटेंस। इसमें 11 मर्तबा इफ अगर इस्तेमाल हुआ है और ये सारे के सारे क्लॉजेस जो हैं ये डिपेंडेंट क्लॉजेस हैं, डिपेंडेंट कंडीशनल क्लॉजेस। सिर्फ आखिरी दो मिसरे, टू लाइन्स, द लास्ट टू लाइन्स, इसमें आजाद फिक्र यानी इंडिपेंडेंट और मेन क्लॉज है, जहां पर शायर कहता है योर्स इज द अर्थ एंड एवरीथिंग इन इट एंड विच इज मोर यू विल बी अ मैन माय सन। अगर आप इसको शुरू में लगा दोगे मेन क्लॉज योर्स इज द अर्थ एंड एवरीथिंग इन इट and which is more, you will be a man, my son, if you do this thing, if you do this thing, if you do this thing. But Kipling ने dependent clauses को पहले किया है और सिर्फ आखिरी दो लाइनों में जो condition, अगर बेटा ये शर्तें पूरी करता है या कर सकता है तो इसका नतीजा क्या होगा कि जमीन भी उसकी होगी, जमीन में जो सारी चीजें हैं वो उसी की होंगी। पहला स्टेंजा जो है जो शुरू होता है इफ यू कैन कीप योर हेड हाई, if you can keep your head when all about you are losing theirs, yani apne hosh ko bahal rakhna jab ird gird sare log badhawas hue, ya apne hosh ko baithe jisko hum kehte hain ki josh mein hosh ko dena, wo sabse badi baat hai aur uske liye उसको खुद एतिमाद होना चाहिए, सेल्फ कॉन्फिडेंट। अगर तुम सेल्फ कॉन्फिडेंट हो फिर जो तुम्हारे मुतलिक जो बोला जाता हो या तुम पर कोई शक करता हो या शकों को शुबात करते हो उनको तुम बिल्कुल भी इग्नोर मत करो, मेक अलाउंस, उन पर ध्यान दो, क्यों कर रहे हैं बिल्कुल भी इग्नोर मत करो, उन पर ध्यान दो। और सब्र से काम लो, सब्र कड़वा होता है क्योंकि इंसान उकता जाता है, थक जाता है, लेकिन अगर तुम इंतजार करते करते थक नहीं जाओगे, और ये भी कि झूठ मत बोलो, अगर तुम सुनते भी हो कि इर्द गिर्द झूठ बोला जाए लेकिन तुम उसका कारोबार मत करो, झूठ का कारोबार मत करो, लेकिन इसके बावजूद भी ये भी ना कि तुम सबसे नेक हो या तुम सबसे ज्यादा वाइज हो, ये भी नहीं कर रहा। दूसरा जो स्टेंजा इसका है कि अगर तुम ख्वाब देखोगे, ख्वाबों के पीछे पीछे ही मत भागो, उनको अपना एम, अपना मकसूद मत बना, क्योंकि अमल तो जरूरी, सिर्फ ख्वाब देखना ही कोई चीज, अमल भी जरूरी है। तुम सोच लोगे
तुम सोच सकते हो, लेकिन सिर्फ ख्यालात के पीछे मत दौड़ो। और इसमें शायर जो है वो ट्रायम्फ यानी कामयाबी और डिजास्टर तबाही को मुशख्खस करता है, परसोनिफाई करता है और कहता है अगर तुम इन दोनों से मिलो तो इनको जो है एक जैसे ही इम्पोस्टर से बहरूपी है, एक जैसे ही कभी वो कभी ये। अच्छा और ये भी कर सकते हो कि जब तुम्हारे बारे में ये कहा जाए कि उसने कहा है, लेकिन वो तुमने कहा होगा लेकिन वो नहीं जो जैसा वो कह रहे हैं, लोग कह रहे हैं, तोड़ मरोड़ कर तुम्हारी सच्चाई तुम्हारे सामने पेश की जाती है, क्योंकि मकसद ये होता है कि वो और लोगों को उसमें फंसाए। तुमने जिंदगी में जितनी भी कामयाबियां हासिल की है, हो सकता है ऐसा कोई वक्त आए कि तुम ये सब खो दो, बिल्कुल उसी तरह जिससे से इंसान कभी बहुत सारी चीजें बहुत सारी कामयाबी हासिल करता है लेकिन अचानक कुछ ऐसा होता है ये सब कामयाबियां खत्म हो जाती है। लेकिन तुम घबराना नहीं, कोशिश करते रहना कि वो चीजें तुम्हें फिर हासिल हो जाए, और बिल्कुल उसी तरीके से। तीसरा जो बात या तीसरा स्टैंजा जो इसमें है, उसमें शायर रुडयार्ड किपलिंग वो कहता है कि अगर तुम्हारे पास जितनी भी तुम्हारी कामयाबियां हासिल हुई हैं वो सिक्कों के खेल के एक दाव की तरह तुम कभी खो दोगे तो घबराना नहीं, पिच एंड टॉस, ये सिक्कों का एक खेल है, सिक्के फेंकते हैं टॉस करते हैं और अगर तुम्हें अच्छे तुम्हारे पक्ष में जाए तुम्हारे पास आ जाए तो ठीक है जीतते वरना, लेकिन तुम एक बात करना पहले से इनको हासिल करना और कभी भी उफ तक नहीं करना कि ये नुकसान, क्योंकि उफ करने से इंसान बेहिम्मत हो जाता है। जिंदगी में तुम अगर अपने आसा अपने दिल और अपनी नसों यानी नर्वस को अगर तुम इतना मजबूत बनाओगी जिंदगी में जब तुम जवान हो कि वो तुम्हारे पास उस वक्त भी काम आ जाए जब ये जायल हो जाते हैं यानी बुढ़ापे में जायल हो जाते हैं, हमारे पास नहीं रहता है लेकिन फिर भी तुम्हारे पास होता है, और उन चीजों को अपने पास थाम कर रख लो क्योंकि वो तुम्हारे काम आ जाएंगे उस वक्त जब तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है। आखिरी बंद यानी आखिरी स्टंजा में शायर अपने बेटी से कहता है कि अगर तुम आम लोगों से भी मेल जोल रखो लेकिन एक बात का ध्यान रखना कि तुम अपनी जो अच्छाइयां हैं तुम में जो अपनी खूबियां हैं उनको बरकरार रख सो। अगर बादशाह हूं यानी अमीर लोगों के साथ या अपने से ऊपर या आम लोगों से ऊपर वाले लोगों से तुम राबिता रखो लेकिन ये जान लो कि आम लोग भी वहां हैं, उनसे बिल्कुल किनारा कशी नहीं कर रहा। हो सकता है कि तुम्हारे दुश्मन और दोस्त तुम्हें तकलीफ पहुंचाए,
और लोग वो तुम्हारे साथ चलते फिरते हो। लेकिन इतना भी नहीं कि तुम उन लोगों में बिल्कुल गुम हो जाओ। और अगर तुम अपना जो खाली वक्त है उसको जाया करने के बजाय तुम काम में लगा दो, यानी एक मिनट के 60 सेकंड जो मिनट के होते हैं, अगर तुम एक एक सेकंड को जाया करने के बजाय किसी काम में लगा दो तो ये सबसे अच्छा काम है। तो 11 मरतबा जो इफ का इस्तेमाल करके रडयार्ड किपलिंग ने अपने बेटे को मुखातिब होकर शराइत बयान किए हैं, अगर तुम ये करोगे, अगर तुम ये करोगे, अगर तुम ये करोगे तो इसका सिला क्या होगा, यानी what will happen if you do 1, 2, 3, 4, 5 and so on। Yours is the earth, यानी ये दुनिया तुम्हारी है, और चाहे जमीन मान लो या दुनिया, ये तुम्हारी दुनिया तुम्हारी होगी, और इसमें जो सारी चीजें हैं वो भी तुम्हारी है, और इससे भी बढ़कर जो चीज तुम्हें मिलेगी वो है कि तुम एक इंसान कहलाओ। भी कहता है आखिर में, इसको कहता है यूल बी अ मैन माई सन। सो जैसा आप लोग देखते हो कि रडयार्ड किपलिंग ने जिंदगी के मकसद को बहुत ही अच्छी तरीके से बयान किया है। जैसे मैंने पहले कहा है कि ये पूरी की पूरी नज़्म सिर्फ एक जुमला है, इतना बड़ा जुमला, जिसको मैंने कहा जुमला शर्तिया उर्दू में कहते हैं और अंग्रेजी में कहते हैं इसको कंडीशनल क्लोज। और जब हम इफ क्लॉज भी इसको कहते हैं, और कंडीशन कैसी है, जो मुमकिन हाथ में है, इफ यू डू दिस थिंग दिस विल हैपन। एंड एज आई टोल्ड यू इन दिस whole sentence there are clauses within clauses, but the main clause is only at the end of the poem, yani iska jo independent clause yani azad fikra jo hai wo aakhri par hai, aur shartiya jo if clauses hai, शर्त या जो फिक्रे हैं, अगर उसका बेटा ये करेगा तो इसके इवज जो है उसको दुनिया भी मिलेगी, और दुनिया में जो नियमतें हैं, दुनिया में जो चीजें हैं वो उसको मिलेगी, वो एक अच्छा इंसान बन जाएगा। आपको मालूम होना चाहिए कि ये नज़्म बर्तानिया में बहुत ही मकबूल है। इसमें जो शराइत बयान किए गए वो एक मिसाली इंसान बनने के लिए बहुत ही जरूरी है।
इंसान को साबिर, अकलमंद, सच्चा, पुर एतमाद और साबित कदम रहना चाहिए। जब दूसरे आप पर शक करते हो तो आपको अपने ऊपर इतना भरोसा होना चाहिए कि आप उन शकों को, शुबहात को अगर बालाई ताक तो नहीं, लेकिन उन पर इतना ध्यान मत दो जो तुम्हें अच्छे रास्ते से भटकाए। नुकसानदेह वाकियात और जालिम लोग तो इंसान को कोई भी बुरा काम करने पर हमेशा उकसाते हैं, लेकिन अगर इंसान अपने हवास और अपना होश न खो दे, अकल से काम ले, तो वो बहुत कुछ हासिल कर सकता है। लेकिन इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि खुद इत्मादी इतनी न बढ़े कि घमंड नजर आए या तकबर नजर आए और हम अपने आप को बहुत अकलमंद और दूसरों को बेवकूफ समझ लें, ये भी नहीं होना चाहिए। इर्द गिर्द माहौल नफरत भरा हो लेकिन हम लोग नफरत से क्यों काम लें, जब आपको पता हो कि नफरत जो है वो इंसान को नीचे गिरा दे। किपलिंग का एक सवाना निगार एंड्रयू लेसिस्ट ने कहा है कि अगर नज़्म जो है वो मुसन्निफ की बेहतरीन नज़्म है और अगर इस नज़्म में बयान की गई खूबियां मौजूदा मुआशरे में परवान चढ़ जाए तो दुनिया कितनी खूबसूरत हो सकती है। I was talking about a biographer of Rudyard Kipling who has said that If is a wonderful poem and the attributes or the conditions that have been mentioned in the poem, if they are developed and practiced in the modern world, the world will be a different place altogether. And when a man develops a positive attitude towards people, towards the happenings around him or her, they are going to be the best people in the world. Thank you. I hope you would like the
Urdu rendering and explanation of the poem and share this video with your friends who are pursuing a course in English or who are interested in translating from one language to another. Please keep in mind that translation is not an easy task. What I have done is to make you understand how English poets like Rudyard Kipling deal with issues that pertain to humanity in general. I'm confident that the Urdu rendering would enable you to understand this poem in a better way. Thank you.